पुणी जारी है वर्षा अलर्ट। आज भी यही जिला को वार्निंग एने आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना जारी। तेज आज सहित आसंता काली पर्यंत 12 जिला को अलर्ट जारी होइछि। तेज केउं जिला मानकर रहिबो वर्षा कौन रही पाणीपाग विशेषज्ञ अपडेट आसतु नजर पकाइबा संपूर्ण खबर। ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु, सब्सक्राइब करना एवं सब्सक्राइब करी पाखर थिबा घंटी चिन्ह को दबाई दिंतु। गत 24 घंटा मध्य राज्य में पाग सुखिला रहितिला। मात्र 24 तारिख 25 तारिख में वर्षा पर एवं पुणी गरम गुड़गुड़ी बेहाल होती लोके। विशेषकर पश्चिम ओडिशार गरम गुड़गुड़ी प्रभाव अधिक रही। वर्तमान ओडिशार पश्चिम बंगरे एवं पश्चिमा झड़ सक्रिय रही। फल यार प्रभाव में यह सहित संलग्न जिलागुड़िक पड़ुछि प्रभाव। फल 8 जिला अलर्ट जारी करिछि पाणीपाग विभाग। तेज पश्चिम बंगरे पश्चिमा झड़ प्रभाव जो बरगढ़, झारसुगुड़ा, संबलपुर, सुंदरगढ़, देवगढ़, केउंझर, मयूरभंज और बालेश्वर आदि जिलार हाल्का मध्यम धरण वर्षा संभावना रही। एणु यह जिला को चाषी को अलर्ट कराई। यापर मार्च 27 तारिख में 6टी जिला वर्षा पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग। फल उत्तर पश्चिम जिला सह पूर्वांचल केतेक जिला वर्षा सह कुआपथर माड़ संभावना रही। तेज सुंदरगढ़, केउंझर, मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर आदि जिलार आसंता काली वर्षा संभावना रही। एथिपाई आपण सतर्कता अवलंबन करने को पड़ो। तेज आपण मैंने केउं जिलूर वीडियो देखुंत ता निहाती कमेंट करी जणाबे।